तो अस्सलाम वालेकुम गाइस। सबसे सबसे पहले जो है ना हम डालेंगे दाना बाजरा चिड़ियों को, और सबसे पहले ये जगह साफ कर देते हैं गाइस। सबसे पहले हम जो है ना जगह साफ करते हैं और फिर दाना बाजरा डालते हैं गाइस। तो यहाँ से शुरू करते हैं हम। ऑफ कर दिया गाइस। अभी डालते हैं बाजरा, देख सकते हो। अभी डालने हमने हमने बाजरा मुकम्मल डाल दिया है, और हम आपको दिखाएंगे अभी चिड़िया सब दिखाएंगे। सही है गाइस। अभी हमने करना है गाइस, ये देख सकते हो, इसको आजाद कर देते हैं गाइस। यानी इधर जो छोड़ते हैं ना तो ये खुद भी खाएगा बाजरा, और इसके साथ जो है ना और परिंदे भी आएंगे। सही है। और ये इंशाल्लाह उम्मीद है मेरे कि ये उड़ेगा नहीं, अगर उड़ भी गया तो ये इसकी एक आजादी होगी। सही है गाइस। और आप लोग अजान को भी इंजॉय करें, मैं आगे बात नहीं करने वाला। तो गाइस ये जो आप देख सकते हो, मैंने ये ना इसको आजाद किया, आप देख सकते हो। देखते कि ये किधर जाता है या नहीं जाता, और इसके साथ और परिंदे आते हैं या नहीं आते। ये इसलिए मैंने खोला था कि ये तो मैं इसको रोजाना खोलता हूँ, बट अपने घर नीचे, ये तो ऊपर फ्लोर है तो मुझे पता नहीं ये जाएगा या नहीं जाएगा। बट आपको भी दिखाता हूँ, मैं खुद भी देखूँगा। और मैंने बाजरा डाला शायद कि और परिंदे भी आ जाए और ये इसके साथ थोड़ा खुश हो जाए। ये देख सकते हो कि अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ा आगे हो गया माशाल्लाह। और अभी मैंने इसको बोले तो इसके लिए तो दो बैठ जाएगा और ये तो एंजॉय करते हैं। उसको भी इसने खोला बेवफा नहीं था, क्योंकि वो आज ही नहीं था। ये बेवफा इसमें नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये आसान करेंगे, ये जो है आसमान में नजर करते हैं। सही गए सुकून लगने से, क्योंकि ये जो है उल्टे और इसको जो है नुकसान पहुँच सकते हैं, यानी कि इसको चीज वगैरह खा सकते हैं। तो इसको खोलना भी चाहिए, वो खोलना चाहिए, बट जंगलात और ऐसे इलाका जो इनके लिए सेफ है। तो इसको मैंने खोल दिया, आप देख
एंजॉय करो बस गाइस। अभी जो है ना ये माशाल्लाह से आवाज़ें भी निकाल रहे हैं। आप लोगों को आई थिंक सुनाई देगी। आई थिंक मेरे ख्याल से क्योंकि मैंने उसका एक माइक लगाया है। अब ये आवाज़ें निकाल रहे हैं और उस तरफ से एक और तरफ से भी आवाज़ें आ रही है, तो देखते हैं गाइस क्या आप बताइए। और हमारे यहाँ माशाल्लाह आज मौसम बहुत खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत माशाल्लाह। पतंग भी लोगों ने उड़ाया, हमारे साथ ही पतंग किए, बट अगर मैंने पतंग उड़ाया तो हमारा ये जो टेरेस है ये भी उड़ सकता है। ऐसे ना हो कि घर तुम्हारे उड़ जाए और इसको नुकसान भी पहुँच सकता है। माशाल्लाह से हमारे साथ दो थे, तो मैं गया था गाँव और हमारे घर जो है ना दूध भी था, बट वो बहुत हो गया, मतलब मर गया। और क्या करना, मैंने इसके साथ एक और लेकर आया था, बट वो गलती से उड़ गए थे, दोनों उड़ गए थे, लेकिन ये वापस आ गया था और दूसरा उड़ गया। ये देखा ये भी उड़ रहा है, बट जो है ना इसको अपना घर पता है, ये अभी उड़ा लेकिन वापस आया क्योंकि इसको पता है कि मेरा घर कौन सा है। सही है, ये अभी अंदर चला गया क्योंकि ये इतना उड़ भी नहीं सकते। मैंने बताया ना ये परिंदे जो है ना परिंदे में जो है ना वो मुकम्मल उड़ना भूल जाते हैं, तो इस वजह से ये जो है ना अभी उड़ने की कोशिश कर रहे हैं, बट ये उड़ नहीं सकता है। वो देख सकते हो अंदर चला गया, बट शायद अभी वापस फिर आ गया। क्योंकि आवाज़ आ रही है परिंदों की और ये बहुत खुश होता है, मतलब इसको भी एक खुशी होती है बहुत ज़्यादा। इसके साथ जो है ना अगर ये कोई वफा करता है नहीं जाता है, मैंने जो है ना इसको रोज़ाना मैं जो है इसको रोज़ाना करता हूँ, ये नहीं जाता है। अगर कोई ये वफा कर रहे हैं हमारे साथ, वफा तो हम पर मिला करते हैं, हमें बेवफा नहीं बोलना चाहिए क्योंकि हम बेवफा है जो इनको पिंजरे में बंद कर देते हैं, इस वजह से ये बेवफा होती है। वरना ये हर चीज़ वफादार है, अगर तुम वफादार हो तो हर चीज़ वफादार है। अगर हम में बेवफाई हो तो बस किसी और से बेवफाई की उम्मीद नहीं रखना चाहिए। आगे आप देख सकते हो इसको मैंने खुला छोड़ा है, बट ये नहीं जा रहा है, क्यों? क्योंकि खुद की तारीफ नहीं कर रहा हूँ, बट बता रहा हूँ। बाहर आ जाएगा, जब परिंदों की आवाज़ आएगी परिंदे आएंगे तो बाहर आ जाएगा। और हमारा जो आप लोग जिस सोच रहे होंगे कि हमारा मुर्गी और मुर्गा किधर है, तो वो जो है ना मेरे दोस्त को दिया, वो मैं गया था गाँव, तो बस दोस्त को दे कि अपने पास तक को मैं जा रहा हूँ, तो दोस्त ने कहा सही, तो फिलहाल उसके साथ ये लेकर आएंगे, एक हफ्ता 2 हफ्ते में वापस लेकर आएंगे इंशाअल्लाह। मैं आप लोगों को और जगह का वो दिखाता हूँ। सही गाइस, ये देख सकते हो खूबसूरत। अभी ये अंदर चला गया और बाहर में भी अभी हमारे यहाँ परिंदे मरिंदे भी नहीं है ना, वो तो एक टाइम था, लेकिन परिंदे थे वो मतलब एक ज़माना था, कितने खूबसूरत, मतलब बता ही नहीं सकता हूँ। ऐसा घर नहीं था जिसमें घोंसला नहीं होता था, मतलब परिंदे ही परिंदे थे। बट यार आहिस्ता आहिस्ता बस हर चीज़ खत्म हो रही है, और एक दरख्त हमने काट लिया, खुद हम अपने आप के साथ हम खुद ही ऐसा कर रहे हैं। मतलब क्या करेगा,
दरख्त काटते हैं और परिंदों को मारते हैं। हलाल चीज़ें इसमें अल्लाह ने बरकत डाली है, इसको मारना गुनाह नहीं है। तो उस तरह मारते हैं, उसको खाते नहीं है, वो जो शुगल में होती है उसको मारते हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, उनको नहीं मारना। हाँ, वो अलग बात है, अगर आप उसको खाना पसंद करते हो तो आप मार सकते हो। हलाल चीज़ जो है ना, अल्लाह ने उसमें बरकत डाली है। आप उसको जला भी करो और अल्लाह उसमें ज़्यादा पैदा करेगा। नहीं आप उसके साथ वो मारो और गिराओ और उसको नहीं खाओ तो फिर तो उसमें कमी आएगी। क्योंकि हलाल चीज़ें और आप ऐसे समझो कि खाने के साथ गुरबती कर रहे हो, उसको नहीं कर रहे, उसको ज़ाय कर रहे, तो इसकी चिड़ी तो ही ना। अब चिड़िया ये ना हलाल है, हम इसको कहेंगे तो ये खुद बखूबी अल्लाह इसको ज़्यादा करेंगे, बट हम जो है ना इनको खाते भी नहीं है और इनको मारते हैं और इनको नुकसान पहुँचाते। तो मैंने बताया ना, अल्लाह वो नहीं करेगा। मैं आपको पतंग वतंग दिखाता हूँ, बस आ गया तो नज़र आ रहा है गाइस। चलो देखिएगा, ये बाहर आ रहे हैं फिलहाल तो थोड़ा थोड़ा सा बाहर आ रहा है। आपको मैं या दो चार दो, हाँ इन दोनों में से बस ज़्यादा नहीं। वो भी 80 वाले तरह वैसे ही तो हवा में कम हाई होती है, वही नीचे वाला शेप वही रखता हूँ, वो जो नीचे उसको बोलते हैं प्लेसमेंट हाई। वो भी लोगों का वो होता है, मतलब शौक होता है। मुझे जो ज़्यादा पसंद हवा वाली नीचे जाती है, वो बहुत पसंद है ज़्यादा। आप देख सकते हो, देख लीजिए आप लोग भी देखेंगे। itu आप लोग भी देखा कि ये क्या करना है, ये उड़ेगा या नहीं उड़ेगा। अगर इस बार नहीं होगा ना तो मैं इस वीडियो को एंड करा सकते गाइस, क्योंकि टाइम में मास्क का हो चुका है और बस देखो माशाल्लाह से अभी तक बैठा है फिलहाल। लेकिन थोड़ा डर भी लग रहा है इसको, क्योंकि ये कभी उड़ा नहीं है, उड़ने से तो डर लगता है। जैसे कि छोटे बच्चे कभी घूमते मतलब चलते नहीं है, तो जब वो चलते हैं ना तो उनको डर लगता है अपने चलने से। आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ सीख गया, तो ये भी उसी तरह ही है। तो अभी जो ना उड़ना आता है बट ये डरता है, क्योंकि ये जो है ना
सारी उम्र खेत में ही रहा है तो इसको आज़ादी पसंद है, बट इसको आज़ादी मौत नहीं है। जब इसको पता चल के जाए ना कि आज़ादी मौत नहीं, हर चीज़ ये उड़ना भी शुरू कर लेगा, हर चीज़। अभी तो इसको हमें नहीं दे सकते। कितना खूबसूरत परिंदे अल्लाह ने पैदा किए, बट हम जो है ना इनको कदर नहीं करते। इतने खूबसूरत चिड़िया को जो है इनको जंगलातों में होना चाहिए, हम लोग जो है ना इसको पकड़ते हैं, इसको सेल करते हैं। बड़े बड़े ममालिकों में जो है ना ये खुले घूमते थे, बट हमारे यहाँ जो है इनको रीड और सेल और मतलब इनको कोई उड़ा के मार तो नहीं है, और ये उड़ भी नहीं सकते। अगर हम इनको उड़ाएंगे ना तो ये बेचारे शिकारियों की वजह से मार देंगे, यानी कि इसको गोली खा जाएंगे, चील खा जाएंगे, मतलब इसको खा जाएंगे, बिल्लियाँ, उनको नुकसान पहुँच जाएगा, क्योंकि इनसे उड़ना भूल है। और ये जो है ना आदि भी नहीं है, और परिंदों को ये जो है ना एक नायाब चीज़ दिखती है। ये कौन सा परिंदा है? परिंदे भी लाइक जिसका कबूतर हो गया, वो उसको उड़ना आता है, वो जो है ना चीज़ों से भी अपने आप को बचाता है। और ये जो और छोटी छोटी चिड़िया हो गई, तो इनको भी अपने आप को बचाना आता है, बट इनको नहीं आते, क्योंकि ये जो है ना उड़ना भूल। देखिए गाइस क्या होना चाहिए, अभी तक तो ये ऊपर ही बैठा है, ना कुछ चीज़ें निकाल रहा है और ना कुछ कर रहा है। इसके साथ हम परिंदा वो एक और दोस्त लेकर आएंगे से इंशाल्लाह, जैसे बट यार अम्मी ने बोला कि इसको आज़ाद करो। ये देखो इसको मैं रोज़ाना खोलता हूँ, बट ये जो है ना अपना वो दिल वाला चीज़ बन गया, मतलब लब वाला चीज़ है। अब ये भाग रहा है, अभी ये जा भी नहीं रहे, और हम भी बोल रहे कि ये ना जाए तो अच्छा है, क्योंकि इसके साथ जो है ना हमारा थोड़ा लगता है, मतलब ये हमारे साथ आज ही हो गया। इसको मेरी पहचान हो गई और मुझे इसकी पहचान हो गई। और गाइस इसका कोई भी नाम नहीं है, तो आप एक नाम भी बोलो, इसका हम वही नाम रख लेंगे। इसलिए अभी इसका मुझे इतना नहीं पता, बट थोड़ा थोड़ा पता है कि ये फीमेल है आई थिंक, या मुझे इतना नहीं पता है, फीमेल ही मुझे दिख रही है। अगर आप कोई जा रहे कि फीमेल है या नर है तो बस मैं वो भी बता दो, सही गाइस। और इसका एक खूबसूरत सा नाम भी बता सही, शवाना मवाना ना बता सही, शवाना मवाना खूबसूरत सा नाम, इसके साथ सूरत सही लेना अच्छा होगा। Me too. गाइस ये इसके साथ इसलिए क्या होगा कि ये क्या है, ये उड़ गया है। ये देखो अंदर जा रहा है, नहीं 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 नहीं, हमें जो है इसके करीब जा रहे हैं, बट ये वो अंदर जा रहे हैं, मतलब हमारा लब वाला सीन है, बता दिया है। मतलब ये माशाल्लाह से हमारा जिगरी बन गया सही, मतलब ये देखो हमसे डर रहा है बट उड़ नहीं रहा है, वो अपने गोद में जा रहा है, मतलब अपने घर ही जा रहा है। देखो पता है ये तो हमारा शांति भाई सही है। मैंने जो है कैमरा तो
टू। तो गाइज़ यहाँ तक हमारा व्लॉग का एंड होता है और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।